সেনাবাহিনী ও ফায়ার ব্রিগেড এই সমন্বয়ে বাংলাদেশ উদ্ধারকারী দল এখন তুরস্কের হাতায় প্রদেশে। আদিয়ামানে সপ্তাহব্যাপী উদ্ধার অভিযান শেষে বর্ধিত সময়ে উদ্ধার কাজে নামতে পুরোপুরি প্রস্তুত। আসসালামু আলাইকুম জি, ওয়েলকাম ব্যাক টু মাই চ্যানেল। আপনারা কেমন আছেন? আমি ভালো আছি, আশা করি সবই ভালো আছেন। আমি সুমেন, আপনারা দেখছেন সুমেন রিয়াকশনস। তো জি, আজ আমি বাত করেন কি বাংলাদেশ কি রেস্কিউ টিম, বাংলাদেশ কি আর্মি কি স্পেশাল রেস্কিউ ওয়ার্কার্স কি যে টিম টার্কি মে কাম করি হ্যায়, পহলে আদিয়ামান যো সিটি হ্যায় টার্কি কি, ওহাঁ পে রেস্কিউ অপারেশন জারি থা, জিসমে বহুত আচ্ছে সে বহুত জ্যাদা মেহনত কে সাথ কাম কিয়া গিয়া, বাংলাদেশ কি টিম কো হাইলি অ্যাপ্রিশিয়েট কিয়া গিয়া, সারে টার্কিশ যো ওহাঁ পে লোকালস হ্যায় উনকি জানিব সে বাংলাদেশ কা শুক্রিয়া ভি আদা কিয়া গিয়া। আব জি, বাংলাদেশ কি টিম কি सलाहितों को देखते हुए, बांग्लादेश की टीम को जो है इतना डेडिकेटेड देखते हुए, बांग्लादेश की टीम को जी बुलवा लिया गया है अदर सिटी में, टर्की की एक अदर सिटी है वहाँ पे अब बांग्लादेश की टीम जा चुकी है। कहा जा रहा है कि बांग्लादेश की टीम रेस्क्यू टीम ऐसी टीम है जो कि इस सख्त वेदर में भी काम करने की सलाहियत रखती है और जो हौसला इनमें मौजूद है। अब यहाँ पे पाकिस्तानी वर्कर्स भी हैं, इंडियन भी हैं, ठीक है। सो यहाँ पे स्पेशली जो बांग्लादेश है उनकी अभी मैं बात करूँगी, तो उनकी जानिब से जो है काफ़ी अप्रिशिएट किया जा रहा है बांग्लादेश की टीम को। और अब अदर सिटी में बांग्लादेश की टीम ने जी काम करना स्टार्ट कर दिया है। अगर कोई भी जो अभी भी स्टिल जो लोग फंसे हुए हैं उनको जल्द से जल्द निकाला जा सके। वेल, अभी मैं आप लोगों के साथ ये वीडियो शेयर करूँगी। वीडियो आप लोगों ने देखनी है पूरी मेरे साथ आखिर तक। वीडियो देखने से पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो, आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि जब भी वीडियो अपलोड करूँ आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। वीडियो को जी लाजमी लाइक कर दिया करें और आप लोगों का जो भी फीडबैक है लाजमी कॉमेंट सेक्शन में दिया करें। तो चलते हैं, देखते हैं वीडियो, लेट्स गो। সেনাবাহিনী ও ফায়ার ব্রিগেড এই সমন্বয়ে বাংলাদেশ উদ্ধারকারী দল এখন তুরস্কের হাতায় প্রদেশে। আদিয়ামানে সপ্তাহব্যাপী উদ্ধার অভিযান শেষে বর্ধিত সময়ে উদ্ধার কাজে নামতে পুরোপুরি প্রস্তুত এই দল। রকমারের ডিসকাউন্টের উপরে শুধুমাত্র নগদ দিয়ে পেমেন্ট করলেই পাবেন আরো 21% ক্যাশব্যাক। দক্ষিণ পূর্বাঞ্চলে ভূমধ্য সাগরের তীরবর্তী এই শহরে এরই মধ্যে কাজ শুরু করেছেন বিভিন্ন দেশের উদ্ধারকর্মীরা। প্রতিকূল আবহাওয়াকে উপেক্ষা করে সকাল থেকে ধ্বংসস্তূপে নিজেদের সর্বোচ্চ দক্ষতাকে কাজে লাগানোর ক্ষেত্রে মনোবল এখনো বেশ দৃঢ় রয়েছে বলে জানান দলের সদস্যরা। আদিয়ানে আমরা যে কাজগুলো করে আমরা যে প্রশংসিত হয়েছি সেখানে আমাদের কিন্তু মনোবলটি অনেক হাই হয়ে গেছে। এভাবে আমাদের মনোবল বজায় রেখে আমরা হাতাইতে সেভাবে আমরা কাজ করব। 350 কিলোমিটার পথ পাড়ি দিয়ে সন্ধ্যায় হাতায় এসে পৌঁছালে তাদের স্বাগত জানান গাজী আন্তেপে নিযুক্ত বাংলাদেশ অনারারি কাউন্সিলর। ইতিমধ্যে হাতায় প্রদেশের উদ্ধার কার্যক্রমের সমন্বয় সভায় অংশ নিয়ে কার্য নির্দেশনা গ্রহণ করেছে দলপ্রধান। আমাদের আদিয়ামানের কার্যক্রম অত্যন্ত প্রশংসিত হয়েছে, আমরা এই প্রশংসার ধারা অব্যাহত রাখতে চাই। উদ্ধার কার্যক্রম আবার নতুন করে শুরু করব এবং এখানে জীবিত থাকার সম্ভাবনা আছে বলে আমাদেরকে পাঠিয়েছে। আমরা প্রথমেই চেষ্টা করব যে জীবিত কাউকে যদি পাওয়া যায় তাকে উদ্ধার করা। গেল 15 ফেব্রুয়ারি দেশে ফিরে যাওয়ার কথা থাকলেও তুরস্ক সরকারের অনুরোধে বাড়ানো হয় বাংলাদেশ দলের উদ্ধার অভিযানের মেয়াদ। আদিয়ামান শহরে সপ্তাহব্যাপী উদ্ধার কাজ শেষে বিদায় বেলায় শহরবাসীর হৃদয় নিগড়ানো শ্রদ্ধা সম্মান ও ভালোবাসা পেয়েছে বাংলাদেশ দলের প্রতিটি সদস্য। হাতাই প্রদেশেও একই ধারাবাহিকতা বজায় রাখতে বদ্ধপরিকর। ओके जी, ये रिपोर्ट आप लोगों ने देखी है। बांग्लादेश की रेस्क्यू टीम को अब हटाई सिटी है जहाँ पे बुला लिया गया है, जो आदिमान जो सिटी है उसका उसको ऑलमोस्ट सारा जो है ऑपरेशन वहाँ पे हो चुका है रेस्क्यू ऑपरेशन। और अब जो है अदर सिटी में बांग्लादेश के जो वर्कर्स हैं उनको बुलवा लिया गया है, और क्योंकि दर्जा हरारत जो है वो बहुत ज़्यादा डाउन है, लाइक -degree जो दर्जा हरारत है, इस दर्जा हरारत में काम करना और मलबा उठाना बहुत ही बहुत बहुत ज़्यादा मेहनत का काम है।
और बांग्लादेश की रेस्क्यू टीम जो है उन्होंने इस चीज़ को प्रूफ किया है, जिस मेहनत के साथ उन्होंने काम किया है अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए इस मुश्किल की घड़ी में, जिस तरह उनका साथ दिया है वो बहुत ही ज़्यादा अप्रिसिएशन के काबिल है। और बिल्कुल यहाँ पे साथ ही इंडिया, पाकिस्तान और चाइना की टीम्स भी हैं जो कि साथ ही काम कर रही हैं, लेकिन बांग्लादेश की टीम जो है काफ़ी हाईलाइट्स में आई हुई है। और जैसा कि इससे पहले मैंने आप लोगों से शेयर किया कि किस तरह कुछ कंट्रीज़ की जो रेस्क्यू टीम्स हैं वो खौफ का शिकार होकर भाग चुकी हैं, लेकिन स्टिल अभी टर्की में बहुत सारी कंट्रीज़ की जो रेस्क्यू टीम्स हैं वो काम जारी किए हुए हैं, जिसमें एक बांग्लादेश की भी टीम है जिसको हाईली अप्रिशिएट किया जा रहा है। और उनके काम को देखते हुए अब उनको अदर सिटी में लेके जाया गया है, और कहा जा रहा है कि बांग्लादेश की टीम, बांग्लादेश की आर्मी के जो वर्कर्स हैं इतने वेल ट्रेन्ड हैं कि मुश्किल से मुश्किल मौसम में, सबसे सख्त मौसम में भी ये लोग काम कर सकते हैं। वेल, अब यहाँ पे मैं सल्यूट करूँगी उन सब रेस्क्यू वर्कर्स को जो इस मुसीबत की घड़ी में पूरी मेहनत के साथ, दिल के साथ, इंसानियत के लिए काम कर रहे हैं। आप लोग क्या कहेंगे इसके हवाले से, आप लोगों का क्या कहना है, आप लोग जो भी कहना चाहते हैं आप लोग बता सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में। वीडियो को आप लोगों ने लाजमी लाइक करना है, लाइक का बटन सामने है उसे जल्दी से क्लिक कर दें। वीडियो को लाजमी शेयर करना है दिल खोल के अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ। मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूं आप लोगों को सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। अगर आप लोग मुझे फॉलो करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक का पेज है, वहाँ पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप का ग्रुप है, आप उसको भी ज्वाइन कर सकते हैं। आई विल सी यू गाइस, टिल देन टेक केयर, लव यू, बाय बाय।